Good morning to all of you. Students, we are continuing chapter 6 learning, and in previous few video we understand the nature of learning, the features of learning. Learning, that means relatively permanent change in behavior due to experience or due to practice. Okay, this is the definition of learning, or you can say the nature of learning. After that, the features of learning, what are the characteristics of according to definition. Then the paradigms of learning. In paradigms of learning, there are two type of learning which we already covered, which we had already covered, the classical conditioning and the operant conditioning. So the concept of classical conditioning, determinants of classical conditioning, then concept of operant conditioning and the determinants of operant conditioning. And in previous video we start a topic, key learning processes which are related to both type of conditioning. So we are, today we are continuing the key learning processes, the topic key learning processes. So in this we understand the concept of reinforcement, then the concept of extension, and the concept of generalization. Then discrimination, spontaneous recovery, okay, spontaneous recovery. These are the five concepts in the under key learning processes, and we are completing from the generalization. Generalization तक हमने previous video में complete कर दिया था. We understand the concept of generalization, and today we start from the discrimination. Okay, so what is discrimination? Basically, when the two students are presented in the different time interval, ठीक है, दो students अगर एक time interval की gap पे present हो रहे हैं, and इफ दोनों जो स्टिमुलस हैं वो सम हाउ किसी तरह से रिलेटेड हैं एक दूसरे से, ठीक है, कुछ सिमिलैरिटीज हैं उन दोनों में, बट स्टिल अगर उसमें हमें डिफरेंसेस फाइंड आउट करनी है, हमें उसके लिए एक डिफरेंट स्टिमुलस के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ रिस्पांस करनी है. सो दिस इज द डिस्क्रिमिनेशन, जहां पे हम सिमिलर स्टिमुलस के लिए भी डिफरेंट रिस्पॉन्स को लर्न करते हैं. दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ जर्नलाइजेशन, बिकॉज उस स्टिमुलस में स्लाइटली कुछ डिफरेंस जरूर होता है विच वी have to find out. So the concept of discrimination. After generalization, another process which is complementary to generalization is called discrimination. Generalization is due to similarity, while discrimination is a response due to differences. For example, suppose a child is conditioned to be afraid of a person with a long mustache and wearing black clothes. In subsequent situation, when he or she meets another person dressed in black clothes with a beard, the child shows a sign of fear. The child's fear is generalized. ठीक है, he or she meets another stranger who is wearing grey clothes and in a clean shape, the child shows no fear. This is an example of discrimination. ठीक है, so occurrence of generalization means failures of discrimination, and discriminative response depends on the discrimination capacity or discrimination learning of the organism. ठीक है, so see this example, focus on this. So definitely यहाँ पे एक जो छोटा child है वो एक black cloth जो एक individual एक man wear किया हुआ है, at the same time उसकी mustache है, beard है, so उसके basis पे वो fear generate करता है through any kind of conditioning, either classical or operant. इसके through जो उसने conditioning develop की है, so definitely उससे similar अगर कोई black cloth पहना हुआ है और suppose उसकी काफी जो कि mustache है और थोड़ी दाढ़ी भी है, तो उसकी वजह से वो उससे fear कर रहा है. But at the same time अगर कोई ऐसा man
उसके सामने, कोई ऐसा स्ट्रेंजर उसके सामने आता है हू वियर द ग्रे क्लोथ एन अ क्लीन शेव, तो ही कैन डिस्क्रिमिनेट. ठीक है, ही कैन एबल टू डिस्क्रिमिनेट. वो डिस्क्रिमिनेट कर पाएगा ब्लैक कलर और ग्रे कलर में, मुस्टैच एंड विदाउट मुस्टैच वाले इंडिविजुअल में. एंड ऑन द बेसिस, ऑन द बेसिस ऑफ दिस, उसका जो फियर है वो नहीं शो होगा. ही नॉट शो द फियर रिस्पॉन्सेस. सो दैट मीन दे कैन डिस्क्रिमिनेट बिटवीन दीज टू टाइप ऑफ इंडिविजुअल. फर्स्ट इज जो फियरफुल स्टूमलेस था उसके लिए, ठीक है, द मैन हु इज बियरिंग द ब्लैक क्लोथ एंड हु हैव द मुस्टैच. And in the next individual who is wearing grey cloth and who is basically a clean shape. So definitely वहाँ पे वो discrimination कर पाता है इन दोनों different individuals में. That's mean difference stoomless में. So this is the phenomena of discrimination. This is the concept of discrimination. Discrimination that's mean simply means failure of generalization. ठीक है, जहाँ पे discrimination होगा वहाँ पे generalization नहीं होगा, जहाँ generalization होगा वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन. दैट्स मीन द बोथ कॉन्सेप्ट्स आर बेसिकली कॉन्ट्राडिक्टरी. ठीक है, दोनों ही कॉन्ट्राडिक्टरी कॉन्सेप्ट्स हैं. ओके, सो अकरेंस ऑफ जनरलाइजेशन मीन्स फेलियर ऑफ डिस्क्रिमिनेशन. एंड डिस्क्रिमिनेटिव रिस्पॉन्सेज डिपेंड्स ऑन द डिस्क्रिमिनेशन कैपेसिटी और डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग ऑफ द ऑर्गेनिज्म. दिस इज ऑल अबाउट द डिस्क्रिमिनेशन. मूव टू द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट विच इज spontaneous recovery. ठीक है, spontaneous, when you understand the concept of reinforcement and the extension, so after extension, ठीक है, when first of all you are adapt to the learning trial, you can say acquisition trial, उसके through आपने conditioning develop की. ठीक है, किसी भी type की, classically operant, आपने conditioning develop की and through conditioning you learn some behavior. ठीक है, and after removal of the reinforcement, when the reinforcement is removed, you extend the particular behavior which you learn through the conditioning. ठीक है, आपने उसे क्या किया, आपने उसे behavior को show नहीं किया, आपने उस response को नहीं show किया. क्यों नहीं show किया, क्योंकि you don't receive the reinforcement, आपको reinforcement नहीं मिल रहा है. That's why you extend the behavior, आपने उस response, उस behavior को extend कर दिया, extension हो गया. After a few trial, when the reinforcement is again introducing, ठीक है, जब वापस से अगर कुछ ट्रायल्स के बाद सेम रीइंफोर्समेंट रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा, सो यू डेफिनेटली लर्न क्विकली एंड शो अगेन सेम टाइप ऑफ कंडीशनिंग. ठीक है, आप उसी तरह की कंडीशनिंग कंडीशन रिस्पांस एक्सप्रेस करोगे, शो करोगे जो आपने प्रीवियसली एक्विजिशन ट्रायल में, लर्निंग ट्रायल्स में लर्न की है. सो दिस फिनोमेना इज बेसिकली नोन एज स्पॉन्टेनियस रिकवरी. लेट्स सी द फिनोमेना एंड अंडरस्टैंड बाय अ ग्राफ. फर्स्ट ऑफ ऑल, so spontaneous recovery occur after a learned response is extinguished. So suppose an organism has learned to make a response for getting reinforcement, then the response is extinguished and some time lapses. A question now may be asked whether the response is completely extinguished and will not occur if the CS is presented. And it has been demonstrated that after lapse of considerable time, the learned or CR recover and occur to the CS. ठीक है, that's mean ये show हुआ कि जो extinction होता है, this is basically a temporary phenomenon. This is not a permanent. Whether जब भी आप again CS और CR को introduce करोगे, so definitely वो responses again express होंगी. Again showing, this is the concept of spontaneous recovery. So CS is presented. It has been demonstrated that after lapse of considerable time, the learned or CR recovered and occurs to the CS. So the amount of spontaneous recovery depends on the duration of the time lapses after the extension session. ठीक है, सो कितना ज्यादा अमाउंट में उसकी रिकवरी होगी, किसकी, हमारे सीएस की, विच वी लर्न सीएस एंड सीआर की. सो डेफिनेटली जितना ज्यादा टाइम गैप होगा उतना ज्यादा एक्सटेंशन सेशन के बाद जितना ज्यादा टाइम गैप होगा उसके रिकवरी के चांसेस जो होंगे वो उतने कम रहेंगे. ठीक है, द अमाउंट ऑफ स्पॉन्टेनियस रिकवरी डिपेंड ऑन द ड्यूरेशन ऑफ द टाइम लैप्सेस आफ्टर द एक्सटेंशन सेशन. So the longer the duration of time lapses, the greater is the recovery of learned response. Such a recovery occurs spontaneously. ठीक है,
show the phenomena of spontaneous recovery by figure 6.3. So, I would try to write down the figure. So then the key learning process is fifth. The fifth concept is spontaneous recovery . Okay, so here is a graph. This is the trials and this is the strength of the CS. Okay, this is the strength of the CS and this is the trials. So, first is acquisition trial. That means CS plus US. Okay. This is the second trials, that means CS alone. Okay, that means the concept of extension. Okay, this is the concept of extension. And this is the third trial, that is the spontaneous recovery, that means CS, alone CS, okay? CS is alone and it's yahan pe again CS is alone. So, I will try to draw a line. This is known as baseline. Okay, this is the baseline. Okay, so suppose in the process of conditioning, okay, the conditioning ho rahi hai, this is not clearly visible. I simply draw the CS. Okay, simply CS. So in the process of conditioning, jab acquisition trials, that means learning trials, jab conditioning develop ki ja rahi hai, during the process of developing the conditioning. So graph हमारा कैसे जाता है ऐसे, ठीक है, ये जो हो रही है recovery ऐसे होगी, इस form में हमारी learning हो रही है, definitely जो graph है वो increase होगा during the process of conditioning, जब हमारी conditioning develop हो रही है, CS और US में relationship बन रहा है, conditioning बन रही है, then in the extension क्या होगा? जब CS alone present हो रहा है, US नहीं है presented है, ठीक है? In the absence of US, CS जो है कि extension होने लगता है, ठीक है? Suppose this is the food और bell वाला example लेके चलते हैं, so when bell के साथ food नहीं presented है, US remove कर लिया गया, तो क्या होगा? जो salivation का response है, वो भी remove हो जाएगा ना? ठीक है, जब बेल की रिंग हो रही है और फूड नहीं प्रेजेंट हो रहा है, सो आफ्टर अ फ्यू ट्रायल्स जो हमारा सलाइवेशन का रिस्पांस था, वो भी उसका भी एक्सटेंशन हो जाएगा, वो भी शो नहीं होगा क्योंकि हमें रिइंफोर्समेंट नहीं मिल रहा है, फूड नहीं प्रेजेंट हो रहा है, सो एक्सटेंशन हो जा रहा है. तो एक्सटेंशन का ग्राफ किस तरह से जाएगा? ऐसे जाएगा, डेफिनेटली ये डिक्रीज होगा. हम ग्रेजुअली फ्यू ट्रायल्स में लर्न करेंगे कि हमारा जो बिहेवियर है वो एक्सटेंड होता जाएगा, सीएस जो है वो एक्सटेंड हो जाएगा, सीएस अलोन प्रेजेंट होगा, सीआर एब्सेंट होगा, ठीक है? सो दैट्स व्हाई यहां पे सीएस जो है ये अलोन प्रेजेंट है. क्यों अलोन प्रेजेंट है? क्योंकि यहां पे सीआर नहीं प्रेजेंट हो रहा है, ठीक है? बेल की रिंग है, सलाइवेशन नहीं आ रहा है. क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि फूड प्रेजेंटेड नहीं है, ठीक है? नाउ व्हाट इज द फिनोमेना ऑफ एसआर, स्पॉन्टेनियस रिकवरी क्या है, ठीक है? सपोज दिस इज द रेस्ट, ठीक है? This is the rest period, जहाँ पे time interval दिया जा रहा है, ठीक है? और ये concept मैं इधर लिखना पड़ेगा, गलत हो गया थोड़ा सा. This is the time interval, ठीक है? यहाँ पे कुछ नहीं है, ये time interval है. Then this is the third trial, जहाँ पे
सीएस अलोन प्रेजेंट हो रहा है ड्यू टू स्पॉन्टेनियस रिकवरी. ठीक है, सीएस अलोन प्रेजेंट हो रहा है ड्यू टू स्पॉन्टेनियस रिकवरी ड्यूरिंग द रेस्ट. एक्सटिंक्शन हो चुका है इस फिनोमेना का, तो यहाँ रेस्ट रहेगा. उसके बाद रिसेंटली अगर देखा जाएगा कि उसको अगेन वही सिचुएशन मिली, वही उसी कॉन्टेक्स्ट में उसी बॉक्स में फिर रखा जाएगा, तो यहां से उसका जो बिहेवियर शो हो रहा था, जो सीएस के लिए सीआर आ रहा था, उसका बिहेवियर शो होने लगेगा, वो रिस्पॉन्सेस शो होने लगेंगे. सो दिस फिनोमेना इज बेसिकली नोन एज स्पॉन्टेनियस रिकवरी. स्पॉन्टेनियस रिकवरी. ठीक है, तो ये जो आपको लाइन दिख रही है यहाँ पे, सी योर बुक. ठीक है, अपने बुक का एग्जाम ये ग्राफ देखो. सो यहाँ पे जो आपके ये जरा सा स्टार्टिंग पॉइंट दिख रहा है, दिस इज द स्पॉन्टेनियस रिकवरी. यहीं पे स्पॉन्टेनियस रिकवरी स्टार्ट हो रही है. ठीक है, तो आफ्टर एक्सटेंशन ये रिस्पॉन्स वापस से देखने को मिलता है. अगर सेम सिचुएशन में आप उसी उस ऑर्गेनिज्म को रखो तो वो अगेन वही रिस्पॉन्स करेगा जो उसने प्रीवियसली ड्यूरिंग द एक्विजिशन ट्रायल लर्न की है. सो दिस इज द फिनोमेना ऑफ स्पॉन्टेनियस रिकवरी. एंड डेफिनेटली इसमें जो हमारा टाइम पीरियड है, जितना टाइम लैप्स जाएगा उसके थ्रू ये डिसाइड होगा कि ये जो फिनोमेना है वो कितनी क्विकली और कितने इंटेंसिटी के साथ अकर होगा. दिस इज ऑल अबाउट द की लर्निंग प्रोसेस. द टू रिमेनिंग पार्ट ऑन द बेसिस ऑफ दिस, फर्स्ट इज लर्न हेल्पलेसनेस. दिस इज द अगेन अ कॉन्सेप्ट विच आर रिलेटेड टू कंडीशनिंग प्रिंसिपल्स, लर्न हेल्पलेसनेस. आफ्टर दैट we start comparing the two type of conditioning, the classical one and the operant conditioning. So our next topic is learn helplessness. ठीक है, after spontaneous recovery, the next is learn helplessness, which is given on your book in the box 6.2. आई स्टार्ट दिस कॉन्सेप्ट विद अ स्टोरी. ठीक है, एक स्टोरी मैं सुनाती हूँ, उसके बेसिस पे ये कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगी. सपोज अ स्मॉल एलिफेंट. ठीक है, एक स्मॉल एलिफेंट है, उसे एक इंडिविजुअल बाय करके लाता है. ठीक है, उसे वो खरीदता है उस एलिफेंट को, एंड अपने घर के पास जो उसका नियर रहता है बाहर का बालकनी, वहां पे वो उसे एक चेन से उसके लेग में वो चेन बांध के उसे बांध देता है सपोज. ठीक है, एंड इन द स्टार्टिंग टाइम जब वो मतलब तुरंत ही जंगल से उसे लाया जाता है, ही ट्राई टू रिमूव द चेन. ठीक है, वो उस जिस भी बंधन में वो बंधा रहता है उसे वो छोड़ाने उसे मतलब वो उसे खोलने की और भागने की बहुत कोशिश करता है इन द स्टार्टिंग. ठीक है, बट अल्टीमेटली कुछ ट्रायल्स तक वो कई दिनों तक इसे ट्राई करता है, बट वो लर्न करता है कि वो नहीं भाग सकता, ही कैन नॉट एबल टू फ्री. ठीक है, वो फ्रीडम के लिए बहुत ट्राई करता है, बट वो लर्न कर लेता है ये चीज कि मैं कितनी भी कोशिश कर लूं मैं यहां से नहीं भाग सकता. ठीक है, और ऐसे ही टाइम गैप होता जाता है, टाइम लैप्स होता जाता है, एंड अल्टीमेटली वो जो स्मॉल एलिफेंट था, बेबी एलिफेंट था, वो ग्रो अप हो जाता है और बहुत बड़ा हो जाता है. ठीक है, बट आफ्टर दैट जब वो अडल्ट एलिफेंट बन जाता है, बड़ा हो जाता है, डेफिनेटली उसका जो पावर है, उसका स्ट्रेंथ है, वो इंक्रीज हो जाता है, और वो जो लोहे की चेन होती है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग तो नहीं होती एलिफेंट के लिए, तो डेफिनेटली नहीं होती. बट आफ्टर डेवलपिंग, जब वो डेवलप हो जाता है, एक अडल्ट एलिफेंट बन जाता है, तब वो कभी उस चेन को जिससे वो बंधा है उसे वो खोलने की कोशिश नहीं करता, उसे वो तोड़ने की कोशिश नहीं करता. क्यों नहीं करता? बिकॉज उसके माइंडसेट में ये चीज सेट है कि मैं यहां से नहीं भाग सकता, आई कैन नॉट फ्री. ठीक है, मैं फ्रीडम नहीं गेन कर सकता, मैं फ्री नहीं हो सकता यहां से, क्योंकि चाइल्डहुड में उसने ये चीजें बहुत बार ट्राई की और वो फेल हो गया. कंटिन्यूस फेल्यूर के थ्रू ही लर्न दैट कि आई कैन नॉट डू दिस. ठीक है, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं भाग ही नहीं सकता, आई डोंट हैव पोटेंशियल, आई डोंट हैव कैपेसिटी. ठीक है, दिस फिनोमेना इज बेसिकली नोन एज लर्न हेल्पलेसनेस.
डेफिनेटली उस लेवल पे वो एलिफेंट अगर एक बार ट्राई करता तो वो उसे उस चेन को खोल के भाग सकता था, तोड़ के भाग सकता है, क्योंकि अब वो अडल्ट हो चुका है, उसके पास बहुत सारा पावर, बहुत सारा स्ट्रेंथ है, लेकिन उसने क्योंकि लर्न किया हुआ है ऑलरेडी कंटिन्यूअस फेल्योर के थ्रू, सो दैट्स वाई वो ट्राई ही नहीं करेगा. ठीक है, यही फिनोमिना है हमारा लर्न हेल्पलेसनेस का. आई विल एक्सप्लेन इट अगेन. इट इज एन इंटरेस्टिंग फिनोमिना which is a result of an interaction between the two forms of conditioning, learn helplessness. Learn helplessness underlies psychological cases of depression, and Seligman and Amir demonstrated this phenomenon in a study. Seligman and the Amir demonstrated kiya tha on the basis of his study on dog. First, they subjected dog to sound CS and electric shock, that is US, and using classical conditioning procedure. ठीक है, classical conditioning के process को apply करके उसके basis में इन्होंने dogs को CS and US के बीच में conditioning learn कराई, and the animal had no scope to escape or avoid the shock. ठीक है, जो animal था उसके पास कोई भी scope नहीं था उस particular electric shock से उस electric shock को escape करने का या उसे अवॉइड करने का कोई भी स्कोप नहीं था, कोई चांस नहीं था. सो दिस पेयरिंग वॉज रिपीटेड अ नंबर ऑफ टाइम, कई ट्रायल्स तक इस चीज को रिपीट किया गया, एंड देन द डॉग वर सब्जेक्टेड टू शॉक इन एन ऑपरेंट कंडीशनिंग प्रोसीजर. द डॉग्स कुड एस्केप द शॉक बाय प्रेसिंग देयर हेड अगेंस्ट द वॉल. ठीक है, जो इसके बाद यही सेम फिनोमेना ऑपरेंट कंडीशनिंग के थ्रू किया गया. ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल एक्विजिशन ट्रायल लर्निंग किस कंडीशनिंग किसके थ्रू डेवलप की गई, क्लासिकल कंडीशनिंग के थ्रू, सीएस और यूएस के बीच में कंडीशनिंग डेवलप की गई. उसके बाद इन्हें ऑपरेंट कंडीशनिंग के प्रिंसिपल से ये किया गया कि अगर आप मतलब वहां पे कोई चांस नहीं था, वहां पे एस्केप का कोई चांस नहीं था, अवॉइडेंस का कोई चांस नहीं था, बट इन द ऑपरेंट कंडीशनिंग यहाँ पे चांस था कि इफ द ऑर्गेनिज्म, if the dog show the hitting behavior on the wall, so definitely he can avoid the electric shock. ठीक है, यहाँ पे उसको option था, which is the operant response थी ये, और जिसको अगर वो show करता, so definitely वो इससे बच सकता था. ठीक है, so the dog could escape the shock by pressing their head against the wall. ठीक है, and after having experienced inescapable shock in the Pavlovian contingency, the dog failed to escape or avoid shock in the operant conditioning procedure. The dog just suffered the shock through and did not attempt to escape. This behavior of the dog was called learned helplessness. ठीक है, यहाँ पे हालांकि उन्हें स्कोप था कि वो इलेक्ट्रिक शॉक से बच सकते थे, उनके पास अवॉइडेंस का स्केप का स्कोप था, अगर वो कुछ ट्राई करते, उससे बचने की कोशिश करते और रैंडम बिहेवियर भी करते लाइक ऑपरेंस बिहेवियर, सो डेफिनेटली वो उससे बच सकते थे. बट देखा गया कि जो डॉग्स थे उन्होंने कुछ अटेम्प्ट ही नहीं किया, कोई बिहेवियर ही नहीं शो किया, ही जस्ट पैसिवली रिसीव द शॉक बिकॉज ही लर्न इट. So this phenomena is basically known as learned helplessness. So basically, Singh ma'am ne hi ye concept diya tha learned helplessness ka, unhi ne ye term use kiya tha. And this phenomena has been shown to be operative in human also. It has been found that continuous failure in a set of tasks show the occurrence of learned helplessness. In an experimental study, the subjects are initially given failure experiences irrespective of their performance. In the second phase, the subjects are given a task. Learned helplessness is often measured in terms of the subject's ability and persistence before they give up the task. So continuous failure lead to the little persistence and poor performance, and this show helplessness. There are numerous studies that demonstrate that persistence depression and often caused by learned helplessness. ठीक है, so human subjects पे भी ये experiment किया गया, बहुत सारे studies किए गए जिसके through इस phenomena को proof किया गया कि when in the starting stage, जब आप बहुत सारे failures फेस करते हो, बहुत सारे फेल्यूर्स आप जो कि आपको एक्सपीरियंस होते हैं, सो यू लर्न इट, आप उसे लर्न कर लेते हो कि लाइफ में मैं जो भी करूंगा उसमें मैं फेल ही हूंगा, दैट्स व्हाई यू कैन नॉट इवन ट्राई टू डू.
ठीक है, आप ट्राई करना बंद कर देते हो, आपका जो इनिशिएटिव लेने की और जो एक वर्क करने के टास्क को अच्छा अचीव करने की, अच्छा परफॉर्म करने की जो एक इंटरनल मोटिवेशन होता है वो डिक्रीज हो जाता है। इन द केस ऑफ डिप्रेशन लर्न हेल्पलेसनेस का फिनोमिना बहुत ज्यादा देखने को मिलता है इन द डिफरेंट डिफरेंट स्टडीज। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ लर्न हेल्पलेसनेस। मूव टू द नेक्स्ट विच इज कंपेरिजन ऑफ क्लासिकल कंडीशनिंग एंड द ऑपरेंट कंडीशनिंग। Differences in classical and operant conditioning, ठीक है, क्या क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं। अब सिमिलैरिटी क्या है ये तो आपको पता ही है कि दोनों में डेफिनेटली कंडीशनिंग की जाती है, ठीक है, दो चीजों के बीच में पेयरिंग की जाती है, एसोसिएशन फॉर्म किया जाता है जिसके बेसिस पे कंडीशनिंग होती है। अब डिफरेंस क्या क्या है, देयर आर फोर पॉइंट्स विच एक्सप्लेन द डिफरेंसेस बिटवीन दीज टू। फर्स्ट इज इन क्लासिकल कंडीशनिंग द रिस्पॉन्सेज आर अंडर द कंट्रोल ऑफ सम स्टिमुलस बिकॉज दे आर रिफ्लेक्सेस ऑटोमेटिकली एलिसिटेड बाय द एप्रोप्रिएट स्टिमुली, ठीक है। यहाँ पे जब हम क्लासिकल कंडीशनिंग की बात करते हैं तो वहां पे जो रिस्पॉन्सेज हैं वो क्योंकि नेचुरल रिस्पॉन्सेज हैं, रिफ्लेक्सेज हैं, दैट्स वाई दिस इज नॉट द डायरेक्ट कंट्रोल ऑफ द ऑर्गेनिज्म। इफ द डॉग वॉन्ट टू कंट्रोल देयर सलाइवेशन डज इट, नहीं वो नहीं कर सकता क्योंकि ये नेचुरल रिस्पॉन्स है, वॉलेंट्री रिस्पॉन्स है, सॉरी इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स है, ठीक है, तो डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं है। So such stimuli are selected as US and responses elicited by them as UR. So thus Pavlovian conditioning in which US elicited responses is often called respondent conditioning, and in instrumental conditioning responses are under the control of the organism and are voluntary responses or operants. So thus in the two form of conditioning different type of responses are कंडीशन, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिस्पॉन्सेज की कंडीशनिंग होती है इन द पेवलोवियन कंडीशनिंग, इन द क्लासिकल कंडीशनिंग। आप कौन से रिस्पॉन्स सेलेक्ट करते हो जो कि नेचुरल रिस्पॉन्स होती है, रिफ्लेक्सिव रिस्पॉन्स होती है, और यू कैन से द इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स जिसका ऑर्गेनिज्म के हाथ में कंट्रोल नहीं रहता, ठीक है, डायरेक्ट कंट्रोल ऑर्गेनिज्म के हाथ में नहीं रहता, वो नेचुरल रिस्पॉन्सेज होती है रिलेटेड टू बायोलॉजिकल फिनोमिना होती है। एंड इन द इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग द रिस्पॉन्सेज आर ऑपरेंट्स, ठीक है, ऑपरेंट्स टाइप के रिस्पॉन्सेज होती है, इंस्ट्रूमेंटल रिस्पॉन्सेज होती है विच आर डायरेक्टली इन द कंट्रोल ऑफ द ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म उसे डायरेक्ट कंट्रोल कर सकता है। इफ दे वांट देन दे शो इट, एंड इफ दे डोंट वांट देन दिस इज टोटली अप टू द ऑर्गेनिज्म, ठीक है, उस पर होता है कि वो उस टाइप के रिस्पॉन्सेज को शो करेगा या नहीं करेगा। सो डेफिनेटली द टाइप ऑफ रिस्पॉन्सेज जैसे जिसकी कंडीशनिंग की जा रही है इसमें डिफरेंसेज हैं इन दोनों में। सेकेंड इज In classical conditioning, the CS and US are well defined, but in the operant conditioning, CS is not defined and it can be inferred, but it is not directly known. ठीक है, classical conditioning में तो CS भी जो है कि well defined है और US भी well defined है, the bell and the foot both are well defined, but in the operant conditioning, CS is not defined. ठीक है, जो हमारा conditioned stimulus है वो वेल डिफाइंड नहीं है, हालांकि कंडीशन रिस्पॉन्स वेल डिफाइंड है लेकिन सी एस वेल डिफाइंड नहीं होता इन दी ऑपरेंट कंडीशनिंग। क्यों नहीं डिफाइंड होता, क्योंकि यहाँ पे रैंडम रिस्पॉन्सेज होती है, ऑपरेंट्स होते हैं, दैट्स वाई सी एस वेल डिफाइंड नहीं होता। थर्ड पॉइंट, इन द क्लासिकल कंडीशनिंग द एक्सपेरिमेंटर कंट्रोल द अकरेंस ऑफ यूएस, while the operant conditioning the occurrence of the reinforcer is under the control of the organism that is learning. Thus for a US in classical conditioning the organism remain passive, while in operant conditioning the subject has to be active in order to be reinforced. ठीक है, दैट्स मीन जो फूड है, सपोज आप दोनों ही सेक्शन में देखोगे, डॉग वाले एक्सपेरिमेंट में, रैट वाले एक्सपेरिमेंट में, देयर इज अ फूड, ठीक है, और बोथ आर हंग्री, बोथ आर वांट टू फूड, सो डेफिनेट, बट इन द प्रीवियस वन क्लासिकल कंडीशनिंग में फूड का प्रेजेंट होना और ना होना किसके हाथ में है, एक्सपेरिमेंटर के हाथ में है,
ठीक है, पैवलोव के हाथ में था कि वो फूड प्रेजेंट करेगा या नहीं करेगा, बट इन द ऑपरेंट कंडीशनिंग, इन द इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग, दे डिसाइड, कौन डिसाइड कर रहा है कि ऑर्गेनिज्म को फूड मिले क्या नहीं, उसका ओन बिहेवियर. सो दैट्स मीन जो उसका बिहेवियर है वो डिसाइड करेगा कि उसे वो रीइन्फोर्समेंट मिलेगा या नहीं. दैट्स मीन जो टोटल कंट्रोल है वो ऑर्गेनिज्म के हाथ में है, ठीक है, उसके रिस्पॉन्सेस के थ्रू है, डिसाइड करे, उसका रिस्पॉन्स डिसाइड करेगा कि उसे रीइन्फोर्समेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है. सो दोनों टाइप के रिस्पॉन्सेस, दोनों टाइप की कंडीशन में क्या डिफरेंस है, एक और डिफरेंस वो ये है कि जो कंट्रोल है वो दोनों में, क्लासिकल में एक्सपेरिमेंटर के हाथ में है, जो एनिमल है, जो भी ऑर्गेनिज्म है वो पैसिव रोल में है, एंड इन द ऑपरेंट कंडीशनिंग एनिमल्स इन द एक्टिव रोल एंड दे शो बिहेवियर, दे शो रिस्पॉन्सेस बिकॉज ऑन द बेसिस ऑफ देयर रिस्पॉन्सेज द रीइन्फोर्सर इज इंट्रोड्यूस्ड. एंड द लास्ट पॉइंट इज इन द टू फॉर्म्स ऑफ कंडीशनिंग द टेक्निकल टर्म्स यूज टू कैरेक्टराइज द एक्सपेरिमेंटल प्रोसीजिंग आर डिफरेंट. मोरओवर वॉट इज कॉल्ड रीइन्फोर्सर इन ऑपरेंट कंडीशनिंग इज कॉल्ड यूएस इन क्लासिकल कंडीशनिंग. एंड यूएस हैज टू फंक्शन इन द बिगनिंग, इट एलिसिट द रिस्पॉन्स एंड ऑल्सो रीइन्फोर्स द रिस्पॉन्स टू बी एसोसिएटेड एंड इलिसिटेड लेटर ऑन बाय द सीएस. ठीक है, मतलब दोनों टाइप की कंडीशनिंग जो है उसमें जो टर्म्स डिफाइन किए गए हैं, द कॉन्सेप्ट ऑफ यूएस इन द क्लासिकल कंडीशनिंग एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ रीइन्फोर्सर और यू कैन से द रीइन्फोर्समेंट इन द ऑपरेंट कंडीशनिंग, दीज आर डिफरेंट. ठीक है, जिस वे में जो टर्म्स यूज किए गए हैं उस टर्म्स को जिस वे में एक्सप्लेन किया गया है वो डिफरेंट है दोनों टाइप ऑफ कंडीशनिंग में. सो दिस इज अगेन द वन मोर डिफरेंस बिटवीन द क्लासिकल एंड द ऑपरेंट कंडीशनिंग. This is all about your classical conditioning and the operant conditioning. This is all about today. And in next video, we start a new concept, a new paradigm of learning, which is observational learning. Okay, class. Thank you so much.